सभी को नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। मौका ही मौका। लो भाई, अभी तक आपने एसएससी, पुलिस, अब बात बनती थी रेलवे की। तो भाई बहुत अच्छी बात हुई है, सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। जो अभी तक सरकार पदों को खत्म करती थी, अब वो क्या किया, पदों का सृजन किया है, नए पद बनाए गए हैं मेरे भाई। ये बहुत अच्छी बात है, एक यूथ के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। शायद ये सोचा है सरकार ने कि बहुत सारी चीज़ें आपने देखा, रेलवे में बहुत सारे अभी एक्सीडेंट भी हुए थे। भारतीय रेलवे में 80,000 नए पद सृजित होंगे। नए पद सृजित होंगे मतलब क्या, नए वैकेंसी क्रिएट किए जाएंगे। एक तो होता है वैकेंसी खाली होना, एक होता है नए पद बनाए जाएं। ठीक है, तो इसमें क्या क्यों हो रहा है ये मेरी बात समझिएगा। 61,529 पदों पर चल रही भर्ती दिसंबर तक पूरी हो जाएगी। ठीक है, वित्त मंत्रालय को साफ साफ ये बात बोला गया है कि रेलवे में नए पदों के सृजन के लिए वित्त मंत्रालय से अनुमति लेनी होती है। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ सतीश कुमार ने वित्त मंत्रालय को पत्र लिखा है। पत्र लिखा भाई, वित्त मंत्रालय को पत्र लिखा गया है कि भैया हमें जो है नए पद सृजित करने हैं, और लगभग ये कितने पद होंगे, 80,000। अब मेरे भाई सबके लिए मौका है, साफ साफ बोला गया है। पिछले 8 साल से पहली बार रेलवे बोर्ड ने नई पर संपत्तियों के अनुपात में भारतीय रेलवे नए पदों को सृजित करने की पहल की है। 8 साल में पहली बार ऐसा हुआ कि अभी तक क्या हो रहा था, आपने देख रहे थे लगातार क्या है, पदों को समाप्त किया जा रहा था। कई सारे पद रेलवे में समाप्त कर दिए गए मेरे भाई। लेकिन ये आपकी लक्ष्य है, नई ट्रेनें और मालगाड़ी, नई रेल लाइनें, सेमी हाई स्पीड और रेलवे चलाने के लिए ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम, मतलब बहुत सारी चीज़ें अभी आपने देखा होगा तो रेलवे करने जा रही भाई। जिसमें आप देखो नई ट्रेनें चलनी है, मालगाड़ियों को भी नए तरीके से करेंगे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो रेलवे को प्रॉफिट अगर कुछ होता है तो मालगाड़ी से होता है, ना कि पैसेंजर ट्रेन से होता है। शायद ये बात बहुत कम लोगों को पता थी। सेमी हाई स्पीड भी चला रही है। ठीक है, ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम, टक्कर रोधी नई टेक्निक। टक्कर रोधी आपने पता है, अभी उनका वीडियो भी बहुत वायरल हुआ था हमारे रेलवे मंत्री साहब का। भैया हमारे पास टक्कर रोधी टेक्निक है, और फिर उसके 1 महीने बाद टक्कर हो जाती है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, और टक्कर रोधी नई तकनीक, कवच, विद्युतीकरण आदि के रख रखाव, मरम्मत, सुरक्षित ट्रेन परिचालन के लिए भारतीय रेल में 80,000 से अधिक नए पदों का सृजन हो सकता है। तो मेरे भाई ये भर्ती आने वाली है, इसके लिए आप बहुत लोग परेशान होंगे, सर ITI हटा दिया जाए या सब कुछ हो जाए। आपके क्या डाउट्स हैं, आप कौन से पद चाहते हो, ये बात कमेंट बॉक्स से कमेंट करना। और रेलवे में किस पद का आप इंतजार कर रहे थे मेरे भाई। इसके अलावा भारतीय रेलवे में 61,529 पदों खाली चल रही है। प्रक्रिया दिसंबर 2024 तक कर ली जाएगी। बोर्ड ने एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि विभाग में अधिकांश नए पदों का सृजन रेलवे वर्ग में किया जाएगा। इसमें संरक्षा वर्ग में किया, इसमें प्रमुख रूप से सिग्नल एवं टेलीकॉम, सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल रोलिंग स्टॉक, ट्रेन ऑफ इंजन, इसमें किया जाएगा भाई। ठीक है, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी। जो लोग बेरोजगार हैं, जिनको ये उम्मीद नहीं थी कि रेलवे में वैकेंसीज आएंगी, तो मेरे भाई वैकेंसीज आने वाली हैं। फिर ये ना हो कि भाई वैकेंसी आ जाए, फॉर्म भर दिए जाए, फिर आपकी तैयारी ना रहे। तो अभी से आप लग जाइए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैथ और रीजनिंग के लिए। कोई और डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।